बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करती सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। आज मैंने बनाई है देसी चिकन की कढ़ाई। बहुत मज़े की, बहुत लजीज तैयार हुई है। आए हमारे साथ देखें किस तरह ये तैयार करती हूँ और किस तरह बनाती हूँ। ये बहुत मज़े का, बहुत लजीज बनता है। इसी तरह आप बनाना जिस तरह मैंने बनाया है, बनाइएगा, खाइएगा। बहुत मज़े का ये बनता है माशाल्लाह। ये देखें, आए पे बनाते हैं, किस तरह तैयार करते हैं। ठीक है, ये 1 किलो चिकन है, देसी चिकन है। 4 टमाटर मैंने चॉप किए हैं, 2 बड़े साइज़ के प्याज चॉप किए हैं। ये नींबू का निकाल लिए हैं, इसका रस निकालूंगी। लेमन काटे हैं, साथ ये देखिए सब्ज़ धनिया, सब्ज़ मिर्च काटी है। इसी तरह ये सारी चीज़ें तैयार की हैं। चलते हैं फिर बनाने की तरफ। इधर मैंने देचकी ली है, इसके अंदर मैंने 1 लीटर पानी डाल दिया है। इसके अंदर खड़े मसाले डाल दूँगी, दालचीनी और लौंग और दूसरी है बड़ी इलायची। साथ इसके अंदर नमक भी डाल दिया है, 1 टेबल स्पून नमक डाल दूँगी। पहले हमने इसको बॉईल करना है, इसको हमने फ्राई नहीं करना है। जो दूसरा होता है ना, वो उसको फ्राई करते हैं, ये वाला ऐसे बनाते हैं बॉईल करके। ठीक है, जिसके नमक डाल दिए। दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई ली है, कढ़ाई ली, इसके अंदर 1 कप पैर का डाल दूँगी। जो मैंने प्याज चॉप किए हैं वो साथ इसके अंदर डाल दूँगी। ठीक है, पहले मैंने इसकी बुनाई करनी है। उधर हमारा चिकन बॉयल हो रहा है, चिकन बॉयल होने का हमने इंतज़ार करना है। इधर हमने दूसरा अपना काम करना है। ये देखिए चिकन माशाल्लाह बॉयल हो गया। ये देखिए मैंने निकाल ली, इसकी टांग लेग निकाला है। लेग से पता चलता है जी हो गया। ठीक है, इधर हमारे प्याज भी हो रहे हैं। इसका पानी हमने अच्छी तरह खुश्क करना है और इसको हमने ब्राउन करना है। ठीक है, माशाल्लाह। इसी तरह अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपने प्यारे प्यारे हाथों से सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो वॉच करना, हमें खुशी होती है, हमारी हौसला अफजाई होती है। आपका प्यार मोहब्बत है, जो बेटियां बेटे देखते हैं हमारी वीडियो, जो लाइक करते हैं और शेयर करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह। जो लहसुन है मैंने इधर टमाटर के अंदर, इसके अंदर पेस्ट के अंदर ही डाल दिया था। ये देखिए प्याज हमारे ब्राउन हो गए, इसके अंदर टमाटर का पेस्ट डाल रही हूँ, ये डाल दिया है। साथ में इसके अंदर आपको साथ साथ बताऊँगी जो मसाले डाल रही हूँ माशाल्लाह। इसी तरह आप बनाइएगा, साथ साथ दुरूद शरीफ भी पढ़ते रहिएगा। ये अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ, 1/2 टेबल स्पून ये डाल दिया है। साथ ही इसके अंदर मसाले डालूँगी। 1 टेबल स्पून भर के मैं इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर ये डाल दिया है। 1 टेबल स्पून खुश्क धनिया पिसा हुआ ये डाल दिया है। 1/2 टेबल स्पून इसके अंदर हल्दी पाउडर ये डाल दिए। साथ ही मैं इसके अंदर नमक भी डाल दूँगी। 1 टेबल स्पून नमक डाल दिया। 2 टेबल स्पून नमक मैंने उधर डाला है चिकन में, जो मैंने उधर बॉयल होने के लिए रखा है। साथ साथ आप नमक चेक भी कर सकते हैं, अपने ज़ायक़ा जितना आपने डालना उतना डाल सकते हैं। तो कमी पेशी हो, कोई ज़्यादा भी खाता है, कोई कम भी खाता है। ठीक है, अब मैं इसके अंदर जो चिकन हमारा बॉयल हुआ है सारा उठा के इसके अंदर डाल दूँगी। उसकी अच्छी तरह हमने बुनाई करनी है। सारा अच्छी तरह इसकी आपने इतनी अच्छी बुनाई करनी है, इसका जो घी छोड़ दे कढ़ाई, फिर आपने इसको बस करना है। ठीक है, माशाल्लाह सारा मैंने डाल दिया। अच्छी तरह इसकी बुनाई करूँगी। इसका अपना ही जायका है, जो देसी चिकन है, जो बहुत मज़े का बनता है। साथ इसकी यखनी भी पड़ी है जो इसके अंदर डाल दूँगी। यखनी आपने ज़ाया नहीं करनी, वो इसके अंदर ही आपने डालनी है। ठीक है, देखिए माशाल्लाह इसने घी छोड़ दिया है। बहुत अच्छी मैंने इसकी बुनाई कर दी है माशाल्लाह। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसकी। एक आधा कप इसके अंदर दही डाल रही हूँ। दही आपने अच्छी तरह मेल्ट करनी है। जो बर्तन के साथ है वो भी आपने इसी तरह उतारनी है। दही डाल के भी आपने अच्छी तरह इसकी बुनाई करनी है। जो दही का असर है सारा ख़त्म करना है आपने, सफ़ेदी नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। माशाल्लाह, साथ साथ दुरूद शरीफ पढ़ते रहिएगा।
दुरूद शरीफ पढ़ने से बहुत ज़्यादा बरकत होती है, सारे काम आसान हो जाते हैं। देखिए माशाल्लाह, इसी तरह आपने करना है। कुकिंग में पीरज़ादी पे आपने जाना है, जो भी आपको रेसिपी चाहिए सारी आपको मिलेगी। तो ये यखनी जो है इसकी निकाली थी वो डाल रही हूँ, सारी यखनी डाल दी। इसको मिक्स करके 10 मिनट मैंने इसको कवर करना है। देखिए माशाल्लाह, ये मैंने इसको कवर कर दिया। 10 मिनट के बाद मैं मिलती हूँ आपसे। माशाल्लाह 10 मिनट हो गए हैं। माशाल्लाह सालन हमारा तैयार हो गया। एक बघारा जो निकाला था वो डाल रही हूँ, 2-3 टेबल स्पून निकला इसके अंदर से, वो डाल दिया। अब इसके अंदर गरम मसाला डाल दूँगी। माशाल्लाह बहुत अच्छा तैयार हुआ है। ये गरम मसाला डाल दिया। जो सब्ज़ मिर्च मैंने काटी है वो डाल दिए। 3-4 सब्ज़ मिर्च बारीक बारीक काट ली थी वो डाल दिए। अब सब्ज़ धनिया डाल दूँगी। फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया। देखिए माशाल्लाह, मैं अब आपको डिश आउट करके दिखाऊंगी। इसकी लुक देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छी आई है। तंदूरी रोटी भी खा सकते हैं, दूसरा फुल्का भी बना के खा सकते हैं। माशाल्लाह बहुत मज़े का बना है। ये टेस्टी सालन तैयार हुआ है। देखिए माशाल्लाह, हमारी वीडियो पसंद है आपने लाइक भी करना है, शेयर भी करना है, बेल आइकन भी दबाना। हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचे। दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।